वेलकम टू माय चैनल लाजवाब। आज सुबह ही ये दिल दहलाने वाली न्यूज सामने आई है कि गोविंदा को अपने ही घर पर अपने पिस्टल की गन साफ करते हुए गोली लग गई है, जिसकी वजह से गोविंदा को इस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। डॉक्टर्स का यही कहना है कि हमने ऑपरेशन करके गोविंदा की गोली निकाल दी है, लेकिन जख्म बहुत गहरा है और जख्म भरने में कुछ वक्त लगेगा। इसके लिए गोविंदा को कुछ दिन हॉस्पिटल में और ठहरना पड़ेगा। इस वाक़े के बाद गोविंदा के घर पर चारों तरफ पुलिस ने घेर लिया है और पुलिस का यही कहना है कि गोविंदा को गोली अपने गन से नहीं बल्कि किसी ने निशानी की वजह से लगाई है और इसके लिए पूरी जांच पड़ताल करनी पड़ेगी। गोविंदा की इस न्यूज को सुनने के बाद गोविंदा के काफी फैंस नजर आए, बहुत ही ज्यादा अपसेट, और काफी फैंस हैं जो इस वक्त गोविंदा की सेहतयाबी के लिए दुआएं कर रहे हैं। डॉक्टर्स का यही कहना है कि गोविंदा को इस वक्त आप सबकी दुआओं की सख्त जरूरत है। हॉस्पिटल की रिपोर्ट्स के मुताबिक डॉक्टर्स का भी यही कहना है कि गोविंदा का जख्म बहुत गहरा है। हमने छोटी ऑपरेशन करके गोली तो निकाल दी है, लेकिन जख्म भरने में काफी टाइम लगेगा। अगर गोविंदा का जख्म यहाँ से ठीक ना हुआ तो गोविंदा को अपने इलाज के लिए किसी और शहर भी जाना पड़ेगा। तो इस न्यूज को सुनने के बाद, वीडियोस के देखने के बाद आपका इस बारे में क्या कहना है? क्या गोविंदा को अपने ही हाथों से गोली लगी है या फिर गोविंदा पर कातिलाना हमला हुआ है? इस बारे में मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना